हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू ऑनलाइन इंजीनियरिंग। पिछले वीडियोस में हम लोगों ने बेसिक वॉल्यूम वेट रिलेशनशिप्स पे बेस्ड कुछ गेट के क्वेश्चन सॉल्व किए थे। अभी कुछ और क्वेश्चंस बाकी है, उनको हम यहाँ पर सॉल्व करने वाले हैं। पहला क्वेश्चन जो यहाँ पर दिख रहा है 2016 में पूछा गया था, बोल रहा है दैट पोरोसिटी इज 0.7 गिवन। यहाँ पर लिख लेते हैं हम लोग साथ में ही, पोरोसिटी इज 0.7, डिग्री ऑफ सेचुरेशन इज 40%। Then, if volume of soil is equals to 100 meter cube, then what will be the volume of air? First of all, हम यहाँ पर जो values दी हुई है, हम उनके लिए पहले formulas लिख लेते हैं। देखिए, porosity का आप formula already जानते हो, that is volume of voids to the volume of soil is equals to value दी हुई as 0.7। अच्छा, टोटल वॉल्यूम ऑफ सॉइल ऑलरेडी दिया हुआ है, इसका मतलब यहाँ से आप वॉल्यूम ऑफ वॉइड्स कैलकुलेट कर सकते हो, एंड दैट विल बी इक्वल्स टू 0.7 इंटू VT। 0.7 इंटू VT टोटल वॉल्यूम ऑफ द सॉइल इज गिवन एज 100 मीटर क्यूब, सो दिस विल बी इक्वल्स टू 70 मीटर क्यूब एंड दिस विल बी द वॉल्यूम ऑफ वॉइड्स। बट वी ऑलरेडी नो दैट द वॉल्यूम ऑफ वॉइड्स विल बी इक्वल्स टू द समेशन ऑफ वाटर प्लस एयर, and this summation is given as 70 meter cube. The another value that is given here is degree of saturation. Degree of saturation, as we know that this is the ratio of volume of water to the volume of voids, and this value is given as 0.4. We already know that the volume of voids is equals to 70, hence volume of water will be equals to 0.4 into 70, that will be equals to 28 meter cube. Hence, you can put the value here as volume of voids is 70, volume of water is 28, and volume of air is to be determined. Hence, the volume of air will be equals to 70 minus 28, and that will be equals to 42 meter cube. So that you can directly input in this particular fill in the blanks. Next, moving to the next question. That is asked in 2019. It is saying that a soil has specific gravity of its solids equal to 2.65. That means GS is given as 2.65. The mass density of water is given as, that is density of water is given as 1000 kg per meter cube. And it is saying that zero air voids, that means eta A is equals to zero, and if the eta is 0, that means air is 0, and if air is 0, that means degree of saturation will be equals to 1. And again, the moisture content, that is water content, is given as 10%. Now it is asking us the value of dry density, but we already know the formula of dry density as g rho w upon 1 plus e, but here e is missing, which can be calculated using this particular formula. S is given as 1, E is to be determined, W is given as 10%, which is to be written as 0.1, G is given as 2.65. Hence, E will be equals to 0.265. Now, putting the value of this E in this formula, you can easily calculate the value of dry density, and G is given as 2.65, rho w is given as 1000, 1 plus 0.265. By calculating this particular equation, you can easily get the value of dry density, and the final calculation will give you the answer as 2094.86 kg per meter cube. So this will be the answer for our question that was asked in GATE 2019. बहुत ही easy question था, लेकिन हम लोग जब 2019 में भी जब GATE देने जाते हैं तो ऐसा लगता है कि हमें जो paper आएगा वो बहुत ज़्यादा tough होगा, जो कि ज़रूरी नहीं है कि आपके time पे भी ऐसे कोई tough question आए। जैसे कि दिख रहा है ये काफ़ी easy question था, सिर्फ दो formulas लगाने थी। formulas वही formulas है जो मैंने आपको याद करने के लिए बोले हैं, उन फॉर्मूलेस के बाहर कोई क्वेश्चन नहीं मिला है अभी तक, और ना ही आगे कोई आने वाले हैं, क्योंकि ये सब बेसिक फॉर्मूलेज है, एक दूसरे से रिलेटेड फॉर्मूलेज होते हैं। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर नेक्स्ट पार्ट इज 2000 में जो क्वेश्चन पूछा था उसको सॉल्व करके देखते हैं। क्वेश्चन में देखिए, अ बोरोपिट सॉइल हैज अ ड्राई डेंसिटी ऑफ 17 किलोमीटर पर मीटर क्यूब, सो दिस इज द वैल्यू ऑफ गामा डी फॉर द बोरोपिट।
एंड दिस इज गिवन एज 17 किलोन्यूटन पर मीटर क्यूब। अच्छा, काफ़ी लोगों को सवाल ये आता है, सर बोरो पिट क्या होता है? तो बोरो पिट वो जगह है जहाँ से आप मिट्टी को खोद कर बाहर निकालते हो और दूसरी जगह ट्रांसपोर्ट करके डिपॉजिट कर देते हो, जिसको हम लोग कई बार हिंदी में बोल देते हैं खदान। तो खदान ही है जहाँ से हम लोग जब ड्राई डेंसिटी देख रहे थे सॉइल की, तो कितनी मिलती है एज 17 किलो न्यूटन पर मीटर क्यूब। आगे बोल रहा है दैट हाउ मैनी क्यूबिक मीटर्स ऑफ दिस सॉइल विल बी रिक्वायर्ड टू कंस्ट्रक्ट एन एम्बैंकमेंट। अच्छा, वॉल्यूम ऑफ एम्बैंकमेंट टू बी कंस्ट्रक्टेड विल बी इज गिवन एज 100 मीटर क्यूब एंड विद अ ड्राई डेंसिटी ऑफ गामा डी ऑफ एम्बैंकमेंट इज गिवन एज 16 किलो न्यूटन पर मीटर क्यूब। ठीक है, तो देखिए यहाँ पर यह बात पक्की है कि बोरो पिट से आपने सॉइल को ले जाकर एम्बैंकमेंट में जमा किया होगा। दैट मीन्स कि यहाँ पर ट्रांसपोर्टेशन हुआ है सॉइल का। अब जब ट्रांसपोर्टेशन हो रहा है तो काफ़ी सारे काम होंगे सॉइल के ऊपर, और हम यहाँ पर ये नहीं बोल सकते दैट द वॉल्यूम ऑफ सॉइल विल रिमेन कॉन्स्टेंट ड्यूरिंग दिस पर्टिकुलर प्रोसेसेस। हेंस हम यहाँ पर वो टर्म के हिसाब से कैलकुलेशंस करेंगे जो कि यहाँ पर कॉन्स्टेंट रहती है, और चाहे आप कितना भी ट्रांसपोर्टेशन कर दो, कॉम्पैक्शन कर दो, एक वैल्यू हमेशा ही कॉन्स्टेंट रहेगी एंड दैट इज सॉइल सॉलिड्स। सॉइल सॉलिड्स आर कॉन्स्टेंट इन ऑल द नेचुरल प्रोसेसेस। हेंस मैं यहाँ पर ये बोल सकता हूँ दैट वेट ऑफ सॉलिड्स दैट आर एक्सकेवेटेड इज इक्वल्स टू द वेट ऑफ सॉलिड्स इन एम्बैंकमेंट और दैट इज डिपॉजिटेड। ठीक है, तो वेट ऑफ सॉलिड्स एक्सकेवेटेड अगर चेक करें कितना हो जाएगा, देखिए गामा डी इंटू वॉल्यूम ऑफ सॉइल लेते हैं हम लोग, तो वो हो जाता है वेट ऑफ सॉलिड्स। क्योंकि अगर आप लोग याद करें गामा डी का फॉर्मूला क्या था, तो दैट वॉज वेट ऑफ सॉलिड्स, ड्राई सॉइल है तो वाटर का वेट तो आएगा नहीं न्यूमरेटर में, अपॉन टोटल वॉल्यूम ऑफ सॉइल। तो मैंने यहाँ से ही वेट ऑफ सॉलिड्स का फॉर्मूला लिखा है और वेट ऑफ सॉलिड्स एक्सकेवेटेड लिखना है, तो यहाँ पर पिट के लिए आप जो भी वैल्यूज दी होगी वो यहाँ पर पुट करोगी। अच्छा, एम्बैंकमेंट की बात कर रहे हो तो गामा डी ऑफ एम्बैंकमेंट यहाँ पर यूज करोगे इनटू वॉल्यूम ऑफ एम्बैंकमेंट यूज करना पड़ेगा। देखिए गामा डी इन एम्बैंकमेंट ऑलरेडी दिया हुआ 16 किलो न्यूटन पर मीटर क्यूब, और वॉल्यूम ऑफ एम्बैंकमेंट ऑलरेडी दिया था कितना है 100 मीटर क्यूब, जबकि गामा डी ऑफ सॉइल इनपुट इज गिवन एज 17 किलो न्यूटन पर मीटर क्यूब एंड वॉल्यूम ऑफ सॉइल टू बी एक्सकेवेट फ्रॉम पिट आपको निकालना है। इस इक्वेशन को आप इजिली सॉल्व कर लोगी, और सॉल्व करके यहाँ पर वैल्यू जो मिल जाएगी दैट विल बी 94 मीटर क्यूब, दैट इज योर ऑप्शन नंबर ए फॉर द गिवन क्वेश्चन। देखिए बहुत ही ईजी, बहुत ही बेसिक कंसेप्ट है ये कि कभी भी आप कॉम्पैक्शन करते हो, ट्रांसपोर्टेशन करते हो, तो सॉलिड्स कॉन्स्टेंट रहते हैं, ना ही पानी कॉन्स्टेंट होता है, ना ही सॉइल का टोटल वॉल्यूम कॉन्स्टेंट रहता है। तो खैर ये बेसिक कंसेप्ट को हमने यहाँ पर यूज़ किया था। आगे देखते हैं जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, ईएसी में पूछा गया था, जिसमें बोल रहा है कि अ सैम्पलर विद अ वॉल्यूम ऑफ 45 सेंटीमीटर क्यूब इज पोर्ड विद अ ड्राई सॉइल सैंपल। अगर पूरे के पूरे सैंपल को फिल कर दिया, इसका मतलब वॉल्यूम ऑफ सॉइल की वैल्यू कितनी हो जाएगी, जितना इस कंटेनर सैंपलर का वॉल्यूम है दैट इज 45 सेंटीमीटर क्यूब। आगे बोल रहा है व्हेन द सॉइल इज पोर्ड इनटू अ ग्रेजुएटेड सिलेंडर इट डिस्प्लेसेस 25 सेंटीमीटर क्यूब ऑफ वाटर। अच्छा, मतलब ये कितने वाटर को डिस्प्लेस कर रहा है, 25 सेंटीमीटर क्यूब। लेकिन एक बात बताइए, सॉइल के अंदर ऐसा क्या होगा जो कि वाटर को डिस्प्लेस करेगा? तो सॉइल के अंदर सिर्फ और सिर्फ सॉलिड्स ही वाटर को डिस्प्लेस कर सकते हैं, एयर तो वाटर के अंदर एंटर करेगी नहीं, लेकिन अगर की भी तो वो बबल्स के फॉर्म में ऊपर आ जाएगी। दैट मीन्स कि यहाँ जो वाटर डिस्प्लेस हुआ है वो कुछ और नहीं बल्कि सॉलिड्स के कारण ही होगा। दैट मीन्स सॉलिड्स का वॉल्यूम आपको ऑलरेडी यहाँ पर पता है, तो क्या मेरे को आप वॉल्यूम ऑफ वॉइड्स बता सकते हो? दैट विल बी इक्वल्स टू टोटल वॉल्यूम ऑफ सॉइल माइनस वॉल्यूम ऑफ सॉलिड्स and that will be equals to 45 minus 25 and that will be equals to 20 meter cube. आपको पूछ रहा है what will be the void ratio? Void ratio का formula आप जानते हो, volume of voids to the volume of solids होता है, voids है 20, solids है 25, so this will be equals to 4/5 and that is 0.8, जो कि यहाँ पर दिख रहा है option number D will be your correct answer for the given question. आगे बढ़ते एक और question देखते हैं। अगला जो क्वेश्चन है 1995 में पूछा गया था, बहुत ही बेसिक क्वेश्चन था, लेकिन काफ़ी बार स्टूडेंट्स इस क्वेश्चन में कंफ्यूज हो जाते हैं। किस तरह से और क्यों कंफ्यूज होते हैं वो मैं आपको बताता हूँ।
बट पहले ये क्वेश्चन को रीड करें, देखिए क्या बोल रहा है। दैट शीट ऑफ वाटर ऑफ थिकनेस, दैट मीन्स वाटर के शीट की थिकनेस कितनी दी हुई है, 1 meter। आगे बोल रहा है टू फिल द वॉइड्स ऑफ कोहेजन लेस सॉइल टू अ डिग्री ऑफ सेचुरेशन ऑफ 80%। तो डिग्री ऑफ सेचुरेशन कितना चाहिए मेरे को यहाँ पर, 80% चाहिए, एस की वैल्यू दे दी है इसने। आगे बोल रहा है द सॉइल हैज अ वॉइड रेशियो ऑफ 0.5, ई की वैल्यू भी दी हुई है 0.5। फाइंड द थिकनेस ऑफ सॉइल लेयर रिक्वायर्ड टू अकोमोडेट दिस अमाउंट ऑफ सॉइल। तो मुझे यहाँ पर ये पूछ क्या रहा है, दैट वॉट विल बी द थिकनेस ऑफ सॉइल दैट कैन अकोमोडेट दिस अमाउंट ऑफ वाटर, तो यही पूछ रहा था। लेकिन देखिए यहाँ पर कई बार हम लोग क्वेश्चंस में कंफ्यूज इसलिए होते हैं क्योंकि हमको ऐसा लगता है कि सर थिकनेस ऑफ सॉइल वाला कोई फॉर्मूला तो हमारे पास है ही नहीं। कोई दिक्कत नहीं है, आप यहाँ पर ये मान ले दैट द एरिया इज इक्वल्स टू 1 unit। तो ये पक्की बात है कि जब थिकनेस इंटू एरिया आप करोगे तो वो क्या मिलेगा, वॉल्यूम मिलेगा, है ना। तो इसी को मैं मान लेता हूँ एज वी डब्ल्यू, क्योंकि मैंने एरिया मल्टीप्लाई करा और उसकी वैल्यू कितनी थी, 1 थी। सिमिलरली आपको वॉल्यूम ऑफ सॉइल वो पूछ रहा है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर सबसे पहले मेरे को क्या दिया हुआ है, वॉल्यूम ऑफ वाटर दिया हुआ है और डिग्री ऑफ सेचुरेशन पता है 0.8 है। डिग्री ऑफ सेचुरेशन का फॉर्मूला क्या था, दैट इज वॉल्यूम ऑफ वाटर टू द वॉल्यूम ऑफ वॉइड्स। वॉल्यूम ऑफ वाटर आपको ऑलरेडी पता है, दैट इज 1.8, और वॉल्यूम ऑफ वॉइड्स का आप वैल्यू निकाल लोगे यहाँ से। वॉल्यूम ऑफ वॉइड्स विल बी इक्वल्स टू 1/0.8 एंड दैट विल बी इक्वल्स टू 1.25। ठीक है, यहाँ पर थिकनेस के टर्म्स में कैलकुलेशन करना चाहिए तो थिकनेस हो जाएगी 1.25 meter। लेकिन ये तो वॉइड्स आ गए। आगे मेरे को दिया हुआ है यहाँ पर ई की वैल्यू, और ई की वैल्यू क्या होती है, वॉल्यूम ऑफ वॉइड्स टू द वॉल्यूम ऑफ सॉलिड्स। E की वैल्यू दी हुई हमें मेरे को यहाँ पर एज 0.5, सो वॉल्यूम ऑफ वॉइड्स की वैल्यू मैं यहाँ पर पुट कर देता हूँ। वॉल्यूम ऑफ वॉइड्स की वैल्यू कितनी है, 1.25 / वॉल्यूम ऑफ सॉलिड्स। सो यहाँ से मेरे को इजीली वॉल्यूम ऑफ सॉलिड्स मिल जाएगा एंड दैट विल कम अप एज 2.5 m³ या फिर मीटर, अगर थिकनेस कैलकुलेट कर रहे हो तो। आगे मेरे को पूछा क्या है, मेरे को टोटल वॉल्यूम ऑफ सॉइल पूछ रहा है, टोटल वॉल्यूम ऑफ सॉइल क्या पूछ रहा है, थिकनेस ऑफ सॉइल पूछ रहा था आपको। तो मैं लिख सकता हूँ एज वॉल्यूम ऑफ सॉलिड्स प्लस वॉल्यूम ऑफ वॉइड्स। सॉलिड्स का वॉल्यूम मेरे को पता है दैट इज 2.5 है और वॉइड्स कितने हैं, 1.25। मतलब समीशन करोगे तो दैट विल बी इक्वल्स टू 3.75। वॉल्यूम अगर कैलकुलेट करते तो मीटर क्यूब में आता, लेकिन यहाँ पर पूछा गया था थिकनेस ऑफ सॉइल तो वैल्यू आ जाएगी मीटर में। सो आप इजिली यहाँ पर आंसर कैलकुलेट कर सकते थे एंड द ऑप्शन नंबर सी इज द राइट ऑप्शन फॉर दिस पर्टिकुलर क्वेश्चन। सो ये थे कुछ और गेट के क्वेश्चंस, और कुछ मैंने एक दो ESC के भी क्वेश्चंस लिए थे। हम लोग यहाँ पर आगे बढ़ेंगे, अभी अगले वीडियो में कुछ और नया टॉपिक सीखेंगे सॉइल मैकेनिक्स का ही। तब तक लगातार पढ़ते रहिए, बढ़ते रहिए। हैप्पी इंजीनियरिंग।